Hello friends, welcome to Yogic and Modern Science. Today, we'll be taking a very interesting subject, which is Pralaya. And this word Pralaya we find this word in almost all the scriptures, the Hindu scriptures, in Buddhism, in Jainism, everywhere this word is found. Now, we'll be exploring into this word, what is the meaning of Pralaya? Usually, Pralaya is meant in almost all the scriptures. It means the dissolution of everything in its causal state or Karan state. Okay, this is the usual meaning of Pralaya. Everything and in the whole cosmos. Okay, there is this dissolution. There is this Pralaya. Starting from an insect, one cellular organism, till the whole cosmos, just as a normal human being, is born and then he or she dies, now before he is reborn, there is a state, called the state of dissolution. Okay, so we can call at this level, we can call this state as Pralaya. In the same way, the whole cosmos also is born. And after a time, after some time, and in Theosophy, this time is called Manvantarik time. Manvantar. So after one manvantar, it again gets into its causal state. It dissolves into its causal state. So this is called Pralaya of the whole cosmos. And again, after Pralaya, the whole cosmos again is reborn. And the new Manvantar starts. When it comes to the peak, again it starts dissolving. And ultimately it dissolves in its causal state and again it restarts. So this is the usual concept of Pralaya in almost all the scriptures, be it Hindu scripture or Buddhist scripture or Christianity. Everywhere this Pralaya word is there, in the form of whether they call it Pralaya or dissolution of everything. Whatever is the word, but this concept is present in all the scriptures. Today, we will explore this word Pralaya from the yogic science point of view. What is the perspective of yogic science about Pralaya? Yogic science ke anusar, Pralaya kya hai? Yogic science, yogic vigyan humara ye keh raha hai, ki adhyatme bhi keh raha hai ki Pralaya हर स्थिति में होता है. तो जैसे आपने मनवंतर की बात करी, ये शास्त्र में या ऐसा इतना लंबे समय दिया. अब ये मनवंतर प्रलय कब होगा, किसको समझ में आया, कहाँ नहीं आया, हमने तो कभी देखा नहीं, ना हम इतनी हमारी उम्र है कि हमें पता चले. मगर हमें हम बहुत छोटी सी छोटी चीज में देख करके हम प्रलय को जो है ना जान सकते हैं कि प्रलय किस तरीके के हो सकता है और प्रलय हम किसको कहते हैं और प्रलय जो है वो किन कारणों से होता है और प्रलय किन किन स्थिति में जा कर के कहाँ कहाँ पे होता है. ये हमारी जो आध्यात्मिक और योगिक विज्ञान जो बता रहा है वो ये तरीका है इसका कि प्रलय जो है, प्रलय एक हमारा भी होएगा क्योंकि ये चेंज, प्रलय का मतलब चेंज होना, बदलना. तो जैसे हम बदले हैं तो हमारी भी मृत्यु होगी तो हम बदलेंगे, तो बदलेंगे तो एक शरीर का प्रलय. शरीर में अभी हर पल प्रलय हो रहे हैं, शरीर के अंदर हमारे प्रलय हो रहे हैं. तो हमारे बहुत सारे ऐसे सामूहिक जीव जो जीव हैं जो कन्वर्ट हो गए दूसरी, चाहे वो हमारे यूरिन हो, चाहे वो हमारा मल हो, ऐसी जगह में हमारे शरीर के अंदर भी बहुत सारे प्रलय हो रहे हैं. हमारी सांस, बहुत सारे जीवाणु विषाणु, हाँ, तो हमारी सांस में प्रलय हो रही है. हम उधर से ऑक्सीजन लेते हैं और प्रलय करके उनके हम कार्बन डाइऑक्साइड बना के, ये प्रलय है.
तो ये स्थिति जो प्रलय की है, ये स्थिति निरंतर पूरे कंप्लीट ब्रह्मांड में चली है, इसकी तीनों स्थितियों में हो रही है, स्थूल में भी हो रही है और यहाँ निराकार में स्थूल और हमने निराकार जो बात कर रहे हैं ये सामने हो रही है, सूक्ष्म शरीर में भी वहाँ पर जो एक सूक्ष्म शरीर के दो भाग हैं कि जो एक भाग उसको स्थूल को संकेत दे रहा है और एक वो जो निराकार को संकेत दे रहा है, वहाँ पर ही दो भागों में प्रलय हो रही है, तो वो प्रलय के वहाँ से संकेत मिलते हैं तब हमारे स्थूल में हमें प्रलय दिखाई देती है, वो हमारे पहले से ही संकेतिक है, वो कारण में भी प्रण है, कारण और करण वहाँ भी दो स्थिति है, तो दो स्थितियों में वहाँ पर भी प्रलय के संकेत सूक्ष्म को दिए जा रहे हैं, सूक्ष्म हमारे स्थूल को दे जा रहे हैं, वो निराकार को भी दे जा रहे हैं, जो अपनी उनकी एक एक लाइन तीन स्थितियों की एक लाइन है, ये तीन स्थिति जो हम पकड़ के चल रहे हैं आत्मा जीवात्मा और परमात्मा, इन्हीं ये इसके मूल कारण है, अगर हमने इसे कभी छोड़ दिया या हमने इसे कभी नज़रअंदाज कर दिया तो हम किसी तरीके के प्रलय के हम किसी चीज़ के आंसर और जवाब हम ढूंढ नहीं पाएंगे, हम उनके और ना हम आपको इस चीज़ को समझाएंगे तो हमारी बात किसी भी एंगल से आप स्वीकार नहीं करोगे, मगर अभी हम तीन को साथ रख करके लेके जो बातें चल रहे हैं तो मैं तो ये चाहता हूँ कि हमारी कोई बात कोई सामना करे और उसको ना समझ में आए तो वो हमसे समझे, नहीं तो इसकी अगर कटिंग होती तो हम तो ये बहुत अच्छी बात चाहते हैं कि कोई कटिंग करे। अब जैसे आज सत्येंद्र ने बोला कि प्रलय शब्द पे आज बनाना है तो मैंने सोचा ये तो नया चीज़ आ गई, हम तो कहीं बना रहे थे और कहीं पे आ गए, तो हमने इसी वक्त अर्जेंट डिसीजन तुरंत फैसला किया कि आज प्रलय पे ही बनाएंगे, तो प्रलय की स्थिति अपनी अपनी है, तो प्रलय किस चीज को हो गया हमारा, अब फिर एक ब्रह्मांड या हमारे इसका प्रलय पृथ्वी का जो ग्रह है ये अगर स्लिप कर जाए वो अपनी ओजोन पर से, या ये थोड़ा सा बल खा जाए, मोड़ खा जाए, या इसके ऊपर कोई प्रेशर पड़ जाए किसी चीज का, तो ये प्रलय की स्थिति में आ जाएगा, वो ग्रह से टकराएगा या वो आकाशगंगा में जाके वो हो जाएगा या ब्लैक होल में चला गया, ये हम नहीं अभी बात कर रहे कि उसके किन कारणों से हो रहा प्रलय, ये नहीं बता रहे, हम ये बता रहे हैं कि प्रलय की स्थिति, तो प्रलय एक पूरे कंप्लीट पृथ्वी लोक की हो सकती है, प्रलय सौर मंडल की पूरी हो सकती है, प्रलय एक यहाँ तक हो सकती है कि कंप्लीट ब्रह्मांड में आधे भाग की, जो आधा भाग है कंप्लीट का, उसकी पूरी की पूरी प्रलय हो सकती है। अच्छा शर्मा जी, यदि मैं इसको इस तरीके से कहूँ, एक बहुत सिंपल तरीके से, कि जहाँ पे भी समय की स्थिति है जी, ठीक है, वहाँ ये चीजें जन्म भी लेंगी और मरेंगी भी, और उनकी जो बीच की स्थिति है, ठीक है, वो प्रलय की स्थिति है, और वो हर स्तर पर है, हर स्तर, और सबका अलग अलग समय है, ठीक है, एक वायरस है, ठीक है, एक सेकंड में हो सकता है वायरस जन्म ले मर जाए, ठीक है, फिर जन्म ले मर जाए जन्म ले, ठीक है, तो उसका जो ये जन्म लेने की मरने की और बीच की जो स्थिति प्रलय की वो, ठीक है, वो अलग है ना, उसके जो बड़े हैं, बड़े मतलब समय उनका बड़ा है, बिल्कुल, ठीक है, अब मनुष्य है हमारा 70-80 साल जो भी है, ठीक है, इस समय तो समय का जो उतार है चढ़ाव है, ठीक है, और बीच जो स्थिति बनने वाली है उसको हम प्रलय कह रहे हैं, और ये हर स्तर पर देखी जाएगी, बिल्कुल, है ना, इसीलिए जो जब हम पूरे ब्रह्मांड की बात करते हैं, ठीक है, तो शास्त्रों में उस समय को सिर्फ नाम देने के लिए, क्योंकि बहुत बड़ा समय है, बहुत बड़ा, तो गणना तो की नहीं जा सकती, मनवंतर, ठीक है, तो उसको मनवंतर कह दिया, मनवंतर कह दिया, ठीक है ना, फिर उसको और टुकड़े कर दिए, कल्प और महाकल्प और फिर कल्प और क्या क्या बहुत सारी चीजें आती हैं, ठीक है, तो हम इसको इस तरीके से समझ सकते हैं। हाँ, समझ सकते हैं कि बहुत सारे तरीके हैं, हम उनसे अपने प्रलय को हम समझ सकते हैं कि ये सारे बहुत सारे तरीके के प्रलय होते, और प्रलय होते क्यों है, ये इसका कारण है कि ऐसा अगर परिस्थिति आई है कि जो प्रलय बन गया तो प्रलय ऐसा हुआ क्यों है, तो ये बात आपने भी बताई, हमने भी पहले बताई थी कि जो चेतन प्रक्रिया है, चेतन प्रक्रिया अपनी स्थिति जो उसकी अपनी है वो है ये कि वो हमेशा एक सुंदर और स्वच्छ और बढ़िया दिखे, सुंदर दिखे, तो इसलिए नित्य नया, जो नित्य नया है तो वो नित्य नया केवल चेतन ही है, तो चेतन अपनी स्थिति को, अगर कोई चीज प्रलय होती तो चेतन ये चीज करके दिखाता कि जो चीज नामुमकिन थी वो मैंने मुमकिन करके दिखाई, मैं चेतन हूं,
तो चेतन ने अपनी उपस्थिति हमेशा दर्ज कराई है। तो जो जिसे हम अनहोनी समझते कि ये मौत कैसे आ गई, तो वो चेतन अपनी उपस्थिति दर्ज कराता है। तो चेतन ही सबसे महान है और चेतन ही अपनी पराकाष्ठा लेकर के पूरे ब्रह्मांड में, कंप्लीट ब्रह्मांड में, ब्रह्मांड के बाहर चेतन ये अपनी भी शक्ति लेकर के बैठा हुआ है। ये चेतन की सारी उसकी सारी चालें हैं उसकी अलग अलग, और ये एक अंडे में भी होती है और एक सामूहिक अंडे में भी होती है। एक अंडों का समूह है वहाँ पर भी ये प्रलय होती है, और एक अंडे में है वहाँ के पे भी ये प्रलय होती है। तो ये हमने पहले ही बहुत एक स्पष्ट बात करी थी कि जीवात्मा का सिकुड़ना और फूलना। तो सिकुड़ गए तो हम निराकार में चले गए, फूल गए तो हम स्थूल में आ गए। अगर हम ये स्थूल में हम अभी बैठ के हमने बात करी, अगर हमने निराकार में हम जाए तो हम वहां कहें कि भाई साहब सिकुड़ गए थे तो हम फूल गए। तो स्थिति ये चीज बहुत महत्व रखती है कि आप चेतन को किस दृष्टिकोण से, कहां पर से देख रहे हो जी। कहां पर से देख रहे हो, तो वो क्या है, गिरते हुए दिखाई दे रहा है या उठते हुए दिखाई दे रहा है, या आपको दोनों स्थिति में दिखाई दे रहा है, या वो फूलते हुए दिखाई दे रहा है, या वो सिकुड़ते हुए दिखाई दे रहा है। तो ये चीज बहुत बड़ी महत्व रखती है। तो आपकी विचारधारा कहाँ पे देख रही है और आपकी दृष्टि कहाँ पे है, तो ये चीज बहुत बड़ी एक चीज है। तो इसलिए इसमें हम तो किसी अगर कोई हमारे से सवाल करे तो मैं तो स्वीकार कर लेता हूँ कि हो सकता है कि आप यहाँ से देख रहे होगे इसलिए आपको ऐसा दिखाई दे रहा है, मगर मैं यहाँ से देख रहा हूँ इसको इसलिए मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। तो ये तो व्यक्ति की विवाद पे नहीं हम बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं स्पष्टीकरण पे। स्पष्टीकरण होना चाहिए आपस में एक जगह पे बैठ करके। और ये बात भी मैंने एक दिन बहुत पहले बताई थी कि वो नानक जी के साथ कबीर जी रहते तो दो दिन रहने के बाद में भी नहीं बोले क्योंकि समानांतर थे वो। तो उन्होंने ये बात कही, आपस में बात नहीं करी थी कोई भी। तो शिष्य लोग कह रहे थे कि शायद बहुत बड़ी इसमें आध्यात्मिक द्वंद होगा। हाँ द्वंद होगा, मगर वो द्वंद हुआ नहीं क्योंकि समानांतर थे। तो ये सबसे बड़ी चीज है कि आप एक चेतन की प्रक्रिया को कहाँ पर से समझ रहे हो, कहाँ समझ रहे हो, ये बड़ी उपलब्धि है। या कहा एक ही स्तर पर हम लोग आ जाएं और चेतन प्रक्रिया को समझ लें तो सारी समस्याएं खत्म हो जाएं। तो ओके, इफ आई मे एक्सप्लेन दिस कॉन्सेप्ट ऑफ प्रलय इन वेरी सिंपल वर्ड्स, ओके, एज शर्मा जी हैज ऑलरेडी टोल्ड ऑल ऑफ यू दैट द स्मॉलेस्ट जीवात्मा, ओके, इन द होल प्रकृति, ओके, इट हैज इट्स बेसिक एक्टिविटी, ओके, इट्स बेसिक एक्टिविटी इज इट एक्सपेंड्स एंड कॉन्ट्रैक्ट्स। Okay. Now, this basic activity is present in all forms of life, be it on the virus level, bacteria, plant, animals, human beings, the whole earth, the whole galaxy, the whole cosmos. Okay. This contraction and expansion, okay, goes on taking place. Okay. It is an it keeps on going like this, okay, it is a never ending process, okay. So if we talk about the whole cosmos also takes birth, okay, it has its own life, okay, and after the peak, okay, it starts dissolving, okay, it starts getting old, okay, and ultimately it gets dissolved completely, okay, and again it takes a rebirth, okay, it is again reborn, okay, as the new cosmos, okay, and time in between, okay, is called the state of pralaya, okay, the state of dissolution. So basically this is the state of dissolution, and this is the part and parcel of the whole process, okay. Something goes up, it goes down, and there is a gap in between, okay, again it goes up and then it goes down. So this up and down process, it keeps on happening throughout all forms of life, but the only difference is the time, okay. The small life forms, okay, it has very very small time gap, okay, for the
state of Pralaya, okay, and the whole cosmos has a long time gap, okay, which is something known as Manvantar, okay, in the in religious, according to religious scriptures, okay. So I mean, to be very simply simply speaking, we can say that this is the state of state between the, I mean, something, if something goes up and goes down, okay, so it is the state which is in between, okay. So this is how we can understand, okay. Otherwise you cannot calculate, okay, the time of Pralaya or time of dissolution, okay. We should not go into that, those details, okay. We will never reach into those details, and this is a futile process. Now what is important is to have an understanding of Pralaya, okay, understanding of this state of dissolution, okay. So whatever life form is there, okay, there is the birth of that life form, there is death, and in between there is the state of dissolution, okay, and this state of dissolution is called Pralaya. So from this understanding, if we apply this understanding to the whole cosmos, okay, we can understand very easily, okay, what is the state of Pralaya or what is the state of dissolution. Thank you very much.